अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे। जी फ्रेंड्स, तो आज मैं उन बेबीज़ के लिए और उन न्यू ब्रोन मोम के लिए जो परेशान होती हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा एक कमाल का जो एक टिप है ना वो लेकर आई हूँ। दवाई है जो आप ख़ुद अपने घर पर बना सकते हैं, और अगर आप वो पाउडर है अगर आप वो बनाकर अपने बेबी को देते हैं तो जिन मोम्स को मसला होता है कि उनके बेबीज़ ग्रीन कलर की जो पोटी पास करते हैं और बहुत ज़्यादा ग्रीन आ रही होती है तो वो परेशान हो जाते हैं, उन्हें कोई उसका हल नहीं मिल रहा होता। तो आपने ये ट्राई कर लेना है। इससे जो है ना आपकी बेबीज़ का जो पेट के मसले हैं वो सारे हल हो जाएंगे। तो आपने ये एक बार ज़रूर ट्राई करना है, और इसे बनाने का तरीका भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और समझिएगा कि मैंने ये जो है ना आप लोगों के साथ शेयर किया है, ये ख़ुद मैंने बनाया है और मैंने अपनी बेबी को भी दिया है। मैं वही चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ जो मैं ख़ुद अपनी बेबी को देती हूँ, क्योंकि ये छोटी सी बेबी है, एक नन्ही सी जान है। तो आपने कोई भी ऐसी गलत चीज़ नहीं देनी जिससे आपके बेबी के साथ कोई ज़्यादा मसला हो, वो ज़्यादा बीमार हो। आप डॉक्टर के पास भी जाते हैं और डॉक्टर जो है ना फार्मूला मिल्क देते हैं आपको, तो आप वो भी दे सकते हैं जब बेबी का पेट ख़राब हो जाता है और वो ग्रीन कलर की पोटी जो है ना पास करता है, या बहुत ज़्यादा उसे लूज़ मोशन हो जाते हैं तो आपने ये जो दवाई है आप उसे दे सकते हैं। अगर ये दवाई जो है आप अपनी बेबी को देते हैं तो वो ना ही उसे ठंड लगेगी सर्दियों में और ना ही उसे लूज़ मोशन होंगे। अगर आपके बेबी दांत निकाल रहे हैं, जैसे मेरी बेबी जो है ना अब उस एज पर है कि उसके जो दांत है ना वो अभी टीच निकलना स्टार्ट हो रहे हैं, तो प्रोसेस शुरू हो चुका है। तो इस तरह आप भी ट्राई कर सकती हैं, आप दे सकती हैं उसे। तो आपने ये देख लेना है कि आपने इसको किस तरह बनाना है। तो आपने इसे बनाने के लिए ये जो पाउडर है ना, आपने इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपने पंसार की दुकान से इस तरह के जो डोडे हैं ना, इन्हें हम डोडे बोलते हैं, तो आपने ये ले लेने हैं। तो साथ में आपको मैं साथ साथ इसकी पिक्चर दिखा रही हूँ, तो आपने ये ले लेने हैं, पता कर लेना है कि ये आपको मिल जाए तो आपने ये ले लेना है। ये बहुत ही आसानी के साथ बहुत ही कम प्राइस है इसकी, और ये मिल जाते हैं, बहुत ज़्यादा आ जाते हैं। तो ये छोटी सी आपने जो है ना दवाई बना लेनी है घर पर, और आप ये बनाकर अपने बेबी को दे सकते हैं। आप एक दफ़ा बनाएंगे तो आपका ये काफ़ी जो महीने हैं ना आप इसको बना कर रखें और आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये ख़राब वगैरह नहीं होती। तो आपने इसे यूज़ कर लेना है। जिन बच्चों को ठंड लग जाती है सर्दियों में, आपको लग जाता है कि आपको लग रहा होगा, और जब आप समझते हैं कि आपके बेबी को अब बाहर लेकर गए आप और उसे बहुत ज़्यादा ठंड लग गई और उसे सर्दी ना लग जाए, उसे ज़ुकाम ना हो जाए या निमोनिया वगैरह होने का बहुत ज़्यादा, आपने उन्हें बहुत ज़्यादा ठंड ना लग जाए या निमोनिया वगैरह ना हो जाए, तो आप उन्हें ये दे सकते। आपने ये लेकर आने हैं और इन्हें किसी आपने पैन वगैरह में या तवे पर आप इसे जो है ना हल्का सा ब्राउन करना है, ज़्यादा नहीं करना। आपने इन्हें जलाना नहीं है, बस हल्का सा ब्राउन कर लेना है। आपने सिर्फ ड्राई जो पार्ट है ना इसका, ऊपर से आपने जो हरे रंग के होते हैं ना कच्चे, वो नहीं लेने। आपने पके हुए इस तरह के जो है कलर के हैं ना, आपने यही लेने, और इसका छिलका लेना। इसके अंदर जो बीज होते हैं आपने वो इस्तेमाल नहीं करने, ऊपर से छिलका उतार लेना है। और उन्हें इस तरह आप कोई भी पैन ले लें, उसके अंदर डाल कर आप इसे जो है ना इस तरीके से भून सकते हैं। बहुत ही हल्की सी आपने आँच रखनी है और उसके ऊपर आपने बहुत ही लो फ्लेम पर इसे जो है ना इसकी बुनाई करनी है। इसे अच्छे तरीके से भून लेना है। और ये मैंने रात के वक्त बनाए थे, तो इसलिए ये अंधेरा आपको लग रहा होगा कि बहुत ज़्यादा लाइट जो है ना वो बहुत हल्की सी है। आपने इसके जो बीज है ना वो आपने निकाल कर फेंक देने हैं, वो आपने बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करने। आपने सिर्फ इसका ऊपर से छिलका ही यूज़ करना है। आपने इस बात का ख़ास ध्यान रखना है, आपको सिर्फ छिलकी की ज़रूरत है। इसको आप भून लें इस तरीके से, और फिर आप इसका पाउडर बना लें, और जो मोटा मोटा पार्ट होगा ना आपने वो रिमूव कर देना है, और जो इसकी में बारीक होगी ना वो सिर्फ आपने किसी छन्नी की मदद से छान कर आपने वो इस्तेमाल करना है, क्योंकि बेबी बहुत छोटे होते हैं, उन्हें सिर्फ यही आपने पाउडर देना है।
उसके बाद आपने इन्हें जो है ना ठंडा करके एक आप मिक्सी जो होती है ना, आपने उसके अंदर मिक्स करने के लिए आप जो होती है मशीन होती है ना, आपने उसके अंदर इसके मिक्स का करके ना पाउडर बना लेना है। तो आपने इसे सिंपली पाउडर सा बनाकर आपने इसे किसी जार में डाल लेना है और पाउडर बना लेना है। आपने इसका जब भून कर आप इसे ठंडा कर लेंगे तो आपने इसे इसका पाउडर बना लेना है। और जब आप इसका पाउडर बना कर रखेंगे तो इसे किसी छन्नी से की मदद से या कोई भी इस तरह की जाली की मदद से आपने इसे छान लेना है बारीक बारीक। और इसमें से जो मोटी मोटी होगी आपने उसे अलग कर देना है। जो इसके अंदर बारीक पाउडर होगा ना, बस आपने वही ले लेना है। तो आप जब वो ले लें तो आपने चीनी जो लेनी है वो भी मिक्स कर रही हुई हो, तो आपने मिक्स हुई चीनी जो है ना, आप चीनी का पाउडर आपने इसमें मिक्स करना है। तो आपने चीनी को भी बारीक पीस लेना है, या चाहें तो आप मार्केट से जो है ना पिसी हुई चीनी लेकर वो यूज़ कर सकते हैं। तो आपने वो इसके अंदर हल्की सी मिकदार में आपने इसमें शामिल करनी, क्योंकि ये थोड़ा कड़वा होता है। तो आपने इसे में शामिल करके थोड़ी सी, तो आपने जितने चम्मच के हिसाब से आपको ठीक लगे तो आपने इसके अंदर उसे मिक्स कर लेना है। तो आपने इसके अंदर बहुत ही हल्की सी मिकदार में आपने शुगर ऐड करनी है और इसे आपने ट्राई कर लेना है। आपने खुद इसे जो है ना ट्राई करना है पहले कि आपको ये अगर ठीक लगे इसके अंदर अब जो मीठी क्वांटिटी है वो बिल्कुल ठीक है, तो आपने तभी यूज़ करना है। मिक्स करके आपने रख देना है, किसी भी आप इसे बोतल में जो है ना रख सकते हैं। तो आपने उसके अंदर से एक हल्की सी आपने जैसे हाथ के साथ आपने लगा लेना है और लगाकर फिर आपने वो बेबी को जो है ना इस तरह जैसे चाट लेते हैं ना, इस तरह आपने देकर फिर आपने दूध दे देना ऊपर से। चाहे तो आप फार्मूला मिल्क दे रहे हैं, चाहे जो मॉम्स अपना दूध बेबी को देते हैं वो दे सकते हैं। तो आपने उसे पिला देना है। दिन में आप एक दफ़ा दे सकती हैं, आप चाहें तो 2-3 दिन आप इस तरह दे सकती हैं। वरना जब आपको लगे कि आपका बेबी अब बहुत ज़्यादा वो है बीमार हो रहा है, या जब आपको लगे कि बहुत ज़्यादा ठंड है, तो तब भी आप बेबी को दे सकते हैं। तो आपका जो बेबी है या उसे लूज़ मोशन हो रहे हैं ग्रीन कलर की, जब उसे पोटी हो रही है, तो तब भी आप उसे जब भी आपके बेबीज़ जो है ना इस तरह लूज़ मोशन उन्हें हो जाते हैं या फिर वो ग्रीन कलर की पोटी करते हैं, तो आप उन्हें ये एक ज़रा सी उंगली के साथ आपने लगा लेना है, बहुत ही कम क्वांटिटी में। तो आपने उसे ये दे देनी है। तो इससे जो है ना बेबीज़ का पेट बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो आपको किसी किस्म का कोई भी जो टेंशन है ना वो नहीं रहेगी। तो आपके लिए ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। तो आपने इसे ट्राई कर लेना है। जो भी माएँ जो है परेशान रहती हैं, ये उनके लिए है ये छोटी सी टिप। तो आपने इसे ट्राई करना है, तो आप ये दे सकते हैं। मैंने भी जो है ना फार्मूला मिल्क दिया था डॉक्टर के कहने पर, लेकिन बेबी को बार बार यही मसला हो रहा था। और अब जब भी ये मसला होता है तो मैं इसे ये 1-2 चुटकी जो है ना एक रोज़ाना 1 चुटकी दे देती हूँ। तो 1-2 दिन ही या फिर एक ही दफ़ा देनी पड़ती है। उसके बाद बेबीज़ जो है ना बिल्कुल ठीक हो जाती है बेबी। तो आपने भी ये दे देना है। तो उम्मीद है आपको ये छोटी सी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। मैंने भी जो है ना फार्मूला मिल्क दिया था डॉक्टर के कहने पर, लेकिन बेबी को बार बार यही मसला हो रहा था। और अब जब भी ये मसला होता है तो मैं इसे ये 1-2 चुटकी जो है ना एक रोज़ाना 1 चुटकी दे देती हूँ। तो 1-2 दिन ही या फिर एक ही दफ़ा देनी पड़ती है। उसके बाद बेबीज़ जो है ना बिल्कुल ठीक हो जाती है बेबी। तो आपने भी ये दे देना है। तो उम्मीद है आपको ये छोटी सी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। तो आपने इस तरह का पाउडर बना लेना है और उसके बाद आपने इसे यूं इस तरीके से इस तरह की करके तो आपने बस इतना सा देना है। अगर आपका बेबी बहुत ही ज़्यादा छोटा है, यानी कि शुरू के दिनों में जैसे बेबी 1 मंथ का होता है, तो आपका अगर न्यू बॉर्न बेबी है तो आपने उसे बहुत ही ज़रा सा दे देना है, ज़्यादा नहीं देना। इससे बेबी को आराम भी मिलता है और इसमें थोड़ी हल्की सी नींद भी होती है। तो आपने इसे बहुत ही कम मिकदार में आपने इसे यूज़ करना है, बहुत ज़्यादा नहीं। तो आपके लिए
ये अगर बना कर रख लें तो ये बहुत ही काफ़ी है और इतनी ज़्यादा बेबीज़ को देनी भी नहीं पड़ती, बहुत ही कम इस्तेमाल होती है। और ये बहुत ही प्यारा सा ये बहुत ही अच्छा पाउडर है जो आप इस तरीके से ये पाउडर बना कर रख सकते हैं और बेबीज़ को दे सकते हैं। ये मैं कभी कभार ख़ुद भी खा लेती हूँ, इसे चाट लेती हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा मज़े का होता है और ज़्यादा अच्छा होता है, तो आप ख़ुद भी चाहें तो इसे खा सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं। बड़े भी खा सकते हैं, जब बेबी बड़े हैं और उन्हें अगर ये मसला है तो आप उन्हें भी ये दे सकते हैं। बेबीज़ को ठंड वगैरह इससे बिल्कुल भी नहीं लगेगी। आपके बेबी को जिनको नमूनिया होने का जो न्यू बॉर्न है, ख़ास तौर पर मॉम्स को बहुत ज़्यादा होता है कि उनके बेबी को नमूनिया ना हो जाए या उन्हें ठंड ना लग जाए, तो आप ये दे सकते हैं उन्हें। इससे आपके बेबी को कोई भी नुकसान नहीं होगा, तो आपने ये बना कर रख लेना है। ये बहुत ही पुराना नुस्खा है और ये हमारी जो नानियाँ दादियाँ हैं ना, ये वो बनाया करती थी और मैंने भी ये बचपन में खाया। और जो मेरे हस्बैंड थे उसने, मेरी जो सास थी ना, उसने भी अपने बच्चों को खिलाया है, तो ये आप खिला सकते हैं। इससे आपके बेबी को कोई भी नुकसान नहीं होगा, तो आपने ये बना कर रख लेना है। ये बहुत ही पुराना नुस्खा है और ये हमारी जो नानियाँ दादियाँ हैं ना, ये वो बनाया करती थी और मैंने भी ये बचपन में खाया। और जो मेरे हस्बैंड थे उसने, मेरी जो सास थी ना, उसने भी अपने बच्चों को खिलाया है, तो ये आप खिला सकते हैं। उम्मीद है आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। तो जो तमाम न्यू मॉम्स हैं उनके लिए ये बहुत ही हेल्पफुल है, तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और एक प्यारा सा लाइक कर देना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।